Hello friends, my name is Tilak Kumar Gangboir from Apollo College of Pharmacy, अंजोरा दुर्ग। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी कोविड-19 जो एक महामारी है उसके कुछ लक्षण हैं जिनमें से कोल्ड एंड कफ भी एक है। तो आज हम इस वीडियो में कोल्ड एंड कफ के लिए जो होम रेमेडीज़ यूज़ कर सकते हैं कि कैसे आप कोल्ड एंड कफ को रिलीफ कर सकते हैं उससे, ये आज हम इस वीडियो में बनाना सीखेंगे। इसके लिए आपको यूज़ करना है ब्लैक पेपर, जो एज अ पाउडर यूज़ करेंगे हम, जो एंटी माइक्रोबियल और एंटीबायोटिक होता है क्योंकि इसमें एक्सेस अमाउंट में विटामिन सी प्रेजेंट होता है। सेकंड हम लेंगे जिंजर एज अ एंटी इन्फ्लामेटरी यूज़ होता है। थर्ड आपका इंग्रेडिएंट है हनी भी एज अ एंटी माइक्रोबियल यूज़ होता है। एंड फोर्थ है आपका पोमेग्रेनेट का भी हमको जूस लेना है। पोमेग्रेनेट एज ए इम्यूनिटी बूस्टर यूज़ होता है और इसमें 3 टाइप्स के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिसके कारण इसको कोल्ड एंड कफ में यूज़ किया जाता है। तो हमारा इंग्रेडिएंट रेडी है, इससे हम आज 3 टाइप्स के प्रिपरेशन तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट प्रिपरेशन। हमारे फर्स्ट प्रिपरेशन में लेना है हमको थोड़ा सा ब्लैक पेपर और उसमें हल्का थोड़े अमाउंट में आपको हनी यूज़ करना है। हनी डालने के बाद आप उसमें 1 चम्मच अदरक का जूस डालेंगे और उसके अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमारा प्रिपरेशन तैयार है। इसको हम 1 टीस्पून 1 टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं और इसको 4 दिन के अंदर ही यूज़ करना है। हमारे सेकंड प्रिपरेशन के लिए हमको लेना है थोड़ा सा हनी और 1 चम्मच अदरक का जूस लेना है। दोनों को मिक्स करना है अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के लिए आप इसको हाफ टी स्पून यूज़ कर सकते हैं और एडल्ट पर्सन के लिए आप इसको फुल टी ऑफ स्पून यूज़ कर सकते हैं। हमारे थर्ड प्रिपरेशन के लिए एक बॉल या फिर ग्लास में आपको पोमेग्रेनेट का जूस लेना है। उसमें 1 टीस्पून आपको अदरक का जूस मिक्स करना है। हमारा थर्ड प्रिपरेशन भी तैयार है। हमारा तीनों प्रिपरेशन रेडी है। फर्स्ट प्रिपरेशन जिसमें हमने ब्लैक पेपर, हनी एंड अदरक का जूस यूज़ किया है, जिसको आप नॉर्मल कोल्ड पे ले सकते हैं। सेकंड प्रिपरेशन है आपका हनी एंड अदरक के जूस का और थर्ड प्रिपरेशन है हमारा अदरक के जूस का और आपके अनार के जूस का। सेकंड प्रिपरेशन को हम कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोल्ड और कफ के लिए हमने जो प्रिपरेशन तैयार किया है उसको आप घर पे आसानी से बना सकते हैं और आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आया। आई वुड लाइक टू थैंक मिस माधवी साहू फॉर देयर गाइडलाइंस एंड स्पेशल थैंक्स टू आवर डायरेक्टर सर एंड प्रिंसिपल सर फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज्ड बाय अपोलो कॉलेज ऑफ फार्मेसी, अंजोरा दुर्ग।